क्या आप किसी ऐसे जीव को जानते हैं जिसके पास एक नहीं, दो नहीं, बल्कि 3 दिल होते हैं? मिलवाएं इस शातिर शिकारी से, ऑक्टोपस। इसके पास 3 दिल होने के साथ साथ 9 दिमाग भी होते हैं। इतना ही नहीं, इसका खून लाल नहीं बल्कि नीले रंग का होता है। इसका दिमाग इतना तेज है कि ये बोतल की ढक्कन तक खोल सकता है और अपना रंग बदलकर गायब भी हो सकता है। कमाल का जानवर है ना? अगर वीडियो अच्छी लगी तो नीचे सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें।